जय जगन्नाथ फ्रेंड्स, किसान वाल चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज हमारा सेकेंड वीक चालू है। आज हमारा 13 डेज़ ऑलरेडी 12 डेज़ कंप्लीट हो चुका है, 13 डेज़ चल रहा है। सेकेंड वीक में हम लोगों का क्या क्या मेडिसिन हम लोग लगाए और कैसा मैनेजमेंट रहा उसके बारे में बात करेंगे। उसके पहले थोड़ा फार्म घूम के देख लेते हैं। हमारा जो लीटर का रैकिंग का काम है वो ख़त्म हो चुका है। अभी जो है देखिए फीड देने का काम चालू है। एक आदमी जो है फीड दे रहा है हमारा, और एक जो है ड्रिंकर साफ़ कर रहा है। ठीक है ना दोस्तों। तो आज जो है हम लोग और चिक चिक का जो साउंड आता है उसके लिए एक देसी दवाई वो भी मैं आगे आप लोगों को बताऊंगा यही वीडियो में। ठीक है ना दोस्तों। अभी देख लेते हैं हम लोग। देखिए दोस्तों, ये जो है मैं आप लोगों को पहले वीडियो में भी दिखाया था। ये मेरा 7 डेज़ से ये चालू है। ठीक है ना दोस्तों। ये मैं 3 दिन करके ऑलरेडी लगा चुका हूँ इसको। ठीक है। ये जो है लूज़ मोशन और जो चॉकलेट कलर का जो पॉटी होता है, फीड ड्रॉप होता है, ये सब रोकने के लिए ये मैं ऑलरेडी 3 दिन करके लगा चुका हूँ। और उसके बाद जो है इम्यूनो बूस्ट जो बोल के एक ये मेडिसिन आता है। ठीक है। ये मैं 30 ml करके 1000 बार को ये भी लगा रहा हूँ। ऑलरेडी 2 दिन हो चुका है। ठीक है दोस्तों। ये और एक दिन हमको लगाना है। और ये जो मैं आप लोगों को दिखाया ये वाला मेडिसिन, ये आप लोग 1000 बार को जो है 20 ग्राम करके आप लोगों को लगाना है। ठीक है ना दोस्तों। एक चीज़ आप लोगों को दिखाऊंगा, जो चिक चिक का साउंड आता है उसको जो देसी मेडिसिन हम लोग लगा रहे हैं उसको मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। ठीक है ना दोस्तों। उसको हम लोग देखते हैं आगे। अभी देखिए दोस्तों, ये जो है हमारा 100 ग्राम में लिया हूँ लहसुन और 100 ग्राम जो है अदरक लिया हूँ। और ये एक चीज़ है, ये जो है यूकालिप्टस जो मैं आप लोगों को बोल रहा था, यूकालिप्टस का जो है ये पत्ता है उसका। ठीक है ना। तो ये हमको 1 kg करके लेना है। अप्रोक्स आप लोग ले लीजिएगा 1 kg। ठीक है। वो इसका जो है ये पत्ता 1 kg और ये 100 ग्राम और अदरक 100 ग्राम। ठीक है ना। अदरक लहसुन 100 ग्राम और ये जो है 1 kg। अभी इसको हम लोग क्या करेंगे, एक बाउल में देखिए, इस बाउल में हम लोग इसको बॉईल करके फिर अदरक लहसुन को उसमें हम लोग क्या करेंगे ना, इसको ग्राइंडर में डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ठीक है ना। तो उसके बाद इसको हम लोग बॉईल करेंगे और बॉईल होने के बाद फिर जो उसका पानी जो है हम लोग निचोड़ लेंगे बॉईल होने के बाद। ठीक है। उसके बाद फिर आगे का प्रोसेस मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कैसे करना है। अभी देखिए दोस्तों, मैं अदरक लहसुन को अच्छे से पूरा पीस लिया हूँ। ठीक है ना। तो इसको अभी मैं पानी में ऐसे भिगो लिया हूँ। अभी इसको हम लोग ये पूरा पेस्ट को इसमें डाल देंगे। ठीक है। इसको डाल के अच्छे से पूरा हम लोग बॉईल कर लेंगे। ठीक है। अभी दिखाता हूँ फिर मैं आगे। देखिए दोस्तों, इस तरह हम लोग डाल देंगे पूरा पेस्ट जो बनाया है हम लोग अदरक लहसुन का, उसको हम लोग डाल देंगे। और अभी हम लोग इसको 1 घंटे के लिए गैस में बॉयल होने के लिए छोड़ देंगे। जैसे हमारा राइस बॉयल होता है ना, पूरा राइस बॉयल होने का जैसा पूरा हमारा जो 1 घंटा हम लोग इसको छोड़ देंगे ऐसे बॉयल होने के लिए। ठीक है। उसके बाद जो है हम लोग इसको, इसका जो पानी है, इसका पानी को हम लोग निकाल देंगे और वो पानी को हम लोग मुर्गी को देने वाले हैं। फिर मैं आगे दिखाता हूँ आगे हम लोग कैसे देते हैं पानी इसको। अभी देखिए दोस्तों, हमारा 1 घंटा जो है अच्छे से पूरा बॉयल हो चुका है। ठीक है ना दोस्तों। इसके बाद जो है हम इसको अच्छे से एक छन्नी का मदद से इसको अच्छे से छान लेंगे। फिर ठंडा होने के बाद हम लोग मुर्गी को देने वाले हैं। ठीक है। वो उसको भी मैं दिखाऊंगा आप लोगों को आगे कैसे हम लोग फिर देते हैं। ठीक है। ठीक है ना दोस्तों। इसको मैं अभी अच्छे से फिर निकाल देता हूँ, फिर जो पानी बच जाएगा वो आप लोगों को दिखाता हूँ। अभी देखिए दोस्तों, ये हम लोग ऐसे उसको जो पानी में गर्म करके आप लोगों को दिखाया था बॉईल होने के बाद, इसको मैं फार्म में ले आया था। इसको हम लोग एक छन्नी का मदद से पूरा छान लेंगे। ठीक है। अच्छे से छान के इसको अच्छे से मिक्स करके फिर हम लोग ड्रिंकर में देने वाले हैं। अभी देखिए दोस्तों, इस तरह आप लोगों को थोड़ा थोड़ा करके हर ड्रिंकर में देना है।
ठीक है ना दोस्तों। और एक चीज़ दोस्तों, ये जो मेडिसिन मैं आप लोगों को दिखाया, इसको आप लोग सुबह का टाइम में मत लगाएगा, क्योंकि समर सीजन है और अदरक लहसुन जो है हमारा थोड़ा गर्मी पैदा करता है, ठीक है ना दोस्तों। तो इसलिए इसको शाम को ही आप लोग लगाएगा। और ये बहुत अच्छा काम करता है। इससे फीड इंटेक भी बढ़ता है, मुर्गी लोगों का फीड इंटेक भी बढ़ता है, ठीक है ना दोस्तों। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। सब्सक्राइबर थोड़ा बढ़वा दीजिए दोस्तों, क्योंकि बहुत कम सब्सक्राइबर है मेरा। जो भी देख रहे हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। जय जगन्नाथ दोस्तों।